आइए, बारिशों का मौसम है और बारिशों में भीगते रहिए और बारिशों में भीगते भीगते पकौड़े खाते रहिए और साथ में मज़ा लेते रहिए उन किश्तियों का जो आपने बचपन में सीखी होंगी कागज़ से बनाने के बारे में, जो कागज़ की बनाते होंगे और आप तैराते होंगे नालियों में। अब बरसात जहाँ मज़ा देती है वहाँ सजा भी देती है। सजा इस बात की हो जाती है कि बाढ़ जो है हर जगह फैल जाती है। मध्य प्रदेश हो, उत्तर प्रदेश हो, महाराष्ट्र हो, पुणे हो या और राज्य जो इस दुविधा से, इस विपदा से बहुत ज़्यादा व्यथित हैं। लेकिन गोदी मीडिया खबर दिखाता है। सुषमा स्वराज की दिखाने भी चाहिए, अच्छी नेता थी, बढ़िया नेता थी, गांधी परिवार को कोस कोस के नेता बनी। दो तरह के नेता पैदा हुए, एक वो जो गांधी परिवार को सपोर्ट करते रहे या गांधी परिवार के वफादार रहे, या तो वो नेता बने या आगे पहुँचे, या वो पहुँचे जिन्होंने गांधी परिवार को पेट भर भर के गालियाँ दी। तो सुषमा स्वराज भी ऐसे ही थीं। लेकिन चलिए, जैसे भी होंगी, अब मर गई तो उनके बारे में कुछ बुरा बोलना ठीक नहीं होगा। हम बात कर रहे थे बाढ़ की। बाढ़ आ गई है सारे प्रदेशों में। लगभग जब बरसात का मौसम आता है तो बाढ़ आ ही जाती है, और बाढ़ जो है काल कलवनित होती है, जिसमें बहुत सारे लोगों की जान जाती है। लेकिन अभी तक मोदी सरकार के कारिंदे वहाँ नहीं पहुँच पाए। ना मोदी जी का एक बार भी कोई प्रोग्राम मन की बात का नहीं आया जिसमें वो बता सकते कि बाढ़ पीड़ित लोग जाएं कहाँ। रेडियो सुन लेते होंगे या टीवी सुन लेते होंगे। खैर, टीवी तो आएगा ही नहीं क्योंकि लाइट नहीं आ रही होगी। रेडियो पे भेज देते या अपने कार्यकर्ताओं को भेज देते जहां बाढ़ आई हुई है, वहां अपनी मन की बात उनसे कर लेते, उनसे पूछ लेते, उनका इंतजाम कर लेते। लेकिन केंद्र सरकार एकदम मौन है। राज्य सरकारें जो इनके अंतर्गत हैं वो भी मौन हैं। सबको अपने अपने आसरे छोड़ दिया गया है। ये बात कोई गोदी मीडिया आपको नहीं बता रहा, लेकिन सच्चाई यही है कि बताया जाता है कि डीआरडी की टीम लगी हुई है, पता नहीं कौन कौन सी टीमें लगी हुई हैं, लेकिन उनके जो हाल हैं बाढ़ में वो बड़े बेहाल हैं। और मोदी जी आजकल जम्मू एंड कश्मीर में थोड़े से मशगूल हैं, क्योंकि उन्हें लगता था कि भारत का हिस्सा नहीं था, तो उसको कब्जा लेने के चक्कर में 1 लाख जवान वहाँ पहुँचे हुए हैं। अब जब वहाँ से फुर्सत मिलेगी तब मोदी जी बाढ़ के लोगों की बात करेंगे। लेकिन बाढ़ पीड़ितों के हालात बहुत बुरे हैं दोस्तों। बिहार से लेकर के झारखंड तक और मध्य प्रदेश तक, उत्तर प्रदेश तक, और भी वो राज्य जो तेलंगाना हो, साउथ के राज्य हों, उत्तर ईस्ट के राज्य हों, वहाँ भी बाढ़ आई हुई है। लेकिन मोदी जी की सरकार का ध्यान केवल जम्मू एंड कश्मीर पे टिका हुआ है और कहीं नहीं, क्योंकि इनका मानना ये है कि राजनीति केवल वोट साधने के लिए की जाती है, लोगों को भला करने के लिए नहीं। चलिए, मैंने अपनी बात कहनी थी कह दी। और बाढ़ के बारे में अगर आपके कुछ सवाल हों तो ज़रूर पूछिएगा, क्योंकि मैं बहुत जल्दी सुपर चैट शुरू करने वाला हूं आप लोगों के बीच में। क्योंकि अब वजह ये आ गई है कि मुझे भी कुछ टाइम आप लोगों को देना पड़ेगा। 2 या 3 मिनट का वीडियो निकाल करके मैं चुपचाप निकल लूँ आपके बीच में से, इस आशा के साथ शायद वायरल हो जाएगा, जबकि मुझे कुछ ऐसी आशा नहीं होती है। बस मेरी आशा होती है 1000-2000 लोग मेरी बातें सुन लें। अगर उनको अच्छी लगें तो वो 10 लोगों को आगे बताएंगे, और 1000 में 10 लोग आगे बताएंगे तो वो कम से कम 1 लाख, 2 लाख या 3 लाख पहुंचेगी। तो वही चीज़ें मैं लेकर के आपके बीच चला आता हूं, क्योंकि मैं मुसाफिर हूं और चलता रहता हूं। और मुसाफिर हूं लोकतंत्र का, जो चाहता है कि हिंदुस्तान के लोकतंत्र की हत्या रोकी जा सकती है, अब भी रोकी जा सकती है, जम्मू एंड कश्मीर के बाद भी रोकी जा सकती है। नमस्कार दोस्तों।